Hello students, welcome to Sarans Biology. As an endeavor to support you during your examination preparation and final step towards boosting your marks, this is day three, where we will discuss biotechnology principles and process. This is chapter number 11. And as you know, the unit number 9, which includes two chapters, chapter number 11th and 12th, that carries an overall marks 11. So as expected, 11 can have three questions comprising of two marks and 3 marks. And chapter number 12 can have two questions comprising of 2 marks and 2 marks. Overall, we can allot 18 minutes for chapter number 11 questions and 10 minutes for chapter number 12 questions. मुझे विश्वास है आप सब अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर रहे होंगे. जो भी कंटेंट मैंने शेयर किया है ऑलरेडी, प्रैक्टिस पेपर और यूनिट पेपर भी मैंने शेयर किया है. अगर आपको कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, ताकि वी कैन डिस्कस इट और हम एक लाइव क्लासेस भी कर पाए, विच विल बी डूइंग एज सून एज वी फिनिश आवर चैप्टर्स. आज हम चैप्टर नंबर 11 की बात करेंगे एंड थोड़ा सा मैंने चेंज किया है. आई विल नॉट टेक अप द क्वेश्चंस हियर आउट. I'll take up the concept first and then I'll give you the questions so that you can have some practice and then you can take out some doubt. So we can have another session, or in that live session, we'll take up the areas. In between, I'll be discussing the important areas from where the questions can be asked. So let's start our journey. Well, as you all know, if you'll be gifted by someone milk, maybe 20, 30, 40 liters of milk, what will you do? Or somebody gifts you with a lot of fish, what will you do? Normally, you'll cook it or distribute it among the neighbors. But if this becomes a regular phenomenon, you'll have to think some way how to keep them protected. So biotechnology, this is not a new word. This word was actually coined by an Hungarian engineer, Karol Ireki. As you can see here in this picture, he was the one who devised way of converting milk, meat, and cereals into some other usable forms where it could be used later. Doodh se agar aap ghee nikal lein, cheese bana lein, that you can keep it for longer, right? Fermented fish can be preserved for longer. है ना. सो बायोटेक्नोलॉजी को थोड़ा सा हम ब्रीफली एक बार हिस्ट्री को देख लेते हैं, जस्ट टू ब्रश अप, नथिंग टू डू विद द क्वेश्चंस हियर. अराउंड 8000 बीसी, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल एंड एग्रीकल्चर, दैट वाज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स बायोटेक्नोलॉजी. ईस्ट वाज यूज्ड बाय बेबीलोनियंस एंड सुमेरियंस टू प्रिपेयर बियर, सो अनदर बायोटेक्नोलॉजी. सो वी विल बिल्ड अप द अंडरस्टैंडिंग ऑफ द डेफिनेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. इन 4000 बीसी द इजिप्शियन दे स्टार्टेड प्रिपेयरिंग bread. So bread is nothing new, it's very, very old, by using yeast. 2000 BC to 1900 AD, that was the period of classical biotechnology. 1900 onwards, the research started more towards finding the molecule of life, the controlling molecule or the DNA, right? So 1953, double helical model of DNA was proposed by Watson and Crick. And then came the research in DNA. So 53 to 76, this period was dedicated to the DNA research and the science took bounds and leaps. 1977, modern biotechnology emerged, whereby the manipulation of genetic material started. And that was the start of recombinant DNA technology. Aap soch kar dekhiye, agar एक ऑर्गेनिज्म में कुछ खासियत है, दैट फीचर कैन बी इनकॉर्पोरेटेड इनटू अनदर ऑर्गेनिज्म बाय अल्टरिंग द डीएनए, बट दैट प्रोसेस इज नॉट दैट सिंपल एज वी टॉक ऑफ. इट नीड्स लॉट ऑफ एक्सपर्टीज. सो दिस इज हाउ द बायोटेक्नोलॉजी वेंट ऑन. एज आई ऑलरेडी टोल्ड, कैरोल इरेकी in his book described different methods to convert meat, fat, milk and agriculture produce into something more useful and productive that could be used later, right? So he is known as father of biotechnology, right?
एंड बायोटेक्नोलॉजी हैज गॉट इट्स एप्लीकेशन इन डाइवर्स फील्ड, बहुत सारे फील्ड में उसका एप्लीकेशन है. आज आप देखिए कोविड के खिलाफ जो वैक्सीन है दैट इज ऑल्सो रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी से बना हुआ है, अटेन्यूएटेड डीएनए टेक्नोलॉजी यूज करके बनाया गया है. सो देर आर लॉट ऑफ रिसर्च गोइंग ऑन जो वैक्सीनेशन है वहां पे, चाहे मेडिसिन हो, डायग्नोस्टिक हो, वेस्ट मैनेजमेंट हो, बायोरिमेडिएशन हो, एग्रीकल्चर हो, इवन इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट बनाने में, वहां भी बायोटेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है. सो इट इज अ ह्यूज कैनोपी. लेट अस हैव अ लुक एट द बेसिक बर्थ ऑफ मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी. सो शुरू के जो प्रोसेस रहे नेचुरल रीजनरेशन, ब्रीडिंग, एग्रीकल्चर वगैरह वगैरह, यहां से एक छोटी सी ब्रांच माइग्रेट की जहां हम बात करेंगे सेल फ्यूजन, ट्रांसफॉर्मेशन, कंजुगेशन और अल्टीमेटली रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, जहां डीएनए के अंदर में आप चेंजेस लाते हैं एंड यू गेट प्रोडक्ट अकॉर्डिंग टू दैट, राइट. सो दिस इज एंशिएंट बायोटेक्नोलॉजी. क्लासिकल बायोटेक्नोलॉजी वॉज द मिडिल पीरियड एंड मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी फोकसेस मेनली ऑन जेनेटिक इंजीनियरिंग. नाउ EFB के बारे में आपको जानना जरूरी है. एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया है EFB stands for what? It stands for European Federation of Biotechnology. Right? आप यहां ध्यान से समझिए EFB, European Federation of Biotechnology. और how does it define biotechnology? Biotechnology के लिए एक universally accepted definition की जरूरत रही है. Normally जो product हम बनाते हैं, चाहे curd का बनाना हो, चाहे vinegar का बनाना हो, right? तो ये सारे biotechnology के अंदर आती है, but उसे एक फॉर्मल डेफिनेशन के रूप में रखने का श्रेय जाता है EFB को, यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. व्हाट इट सेज, द इंटीग्रेशन ऑफ नेचुरल साइंस एंड ऑर्गेनिजम्स, सेल्स पार्ट देयर ऑफ एंड मॉलिक्यूलर एनालॉग फॉर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज. यानी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज के लिए आप किसका इस्तेमाल कर रहे हैं, सेल्स, उनके पार्ट, उससे निकलने वाले मॉलिक्यूल, उनका इस्तेमाल कर रहे हैं. सो व्हाट इज दिस इंटीग्रेशन ऑफ नेचुरल साइंस एंड organism. इस definition को अच्छे से याद कर लीजिएगा. Normally it is being asked, right? The definition of biotechnology as given by EFB. अब biotechnology की बात करेंगे तो दो important branches हैं जो biotechnology के अंतर्गत आपको समझनी चाहिए या आना चाहिए. One is genetic engineering, जहां हम alter करेंगे genetic material, whether it's DNA or RNA, right? और उसको introduce करेंगे host के genome में, ताकि उसके phenotype या उनके characteristics में चेंज लाया जा सके. और दूसरा बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग, जो नए चेंजेस किए हैं तो ऑर्गेनिज्म में लूज इट्स एबिलिटी टू लिव इन दिस नॉर्मल एनवायरनमेंट, इट नीड्स कंटामिनेशन फ्री एनवायरनमेंट वेयर इट कैन ग्रो एंड मल्टीप्लाई. उसके लिए आपको एक स्टेराइल कल्चर बनाने की जरूरत होगी. इस पूरे टेक्निक के लिए एक अलग ब्रांच डेडिकेटेड है जिसे हम कहते हैं बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग. सो दिस इज अगेन वन क्वेश्चन वेयर यू नीड टू अंडरस्टैंड और राइट the two principal branches of biotechnology, genetic engineering and bioprocess engineering. Agar baat kare biotechnology ki, so we have seen in sexual reproduction more variation takes place. Aur isi ko dekhte hue normally shuru mein hybridization wali concept ko istemal kiya gaya. Agar ek pauda hai jisme amrud bahut sare hote hain aur bade rasile hain but usme keeda bahut jaldi lag jata hai, there is another guava where production is less but it is very, very, you know, disease resistant. So by combining the characteristics of both, hai na, wahan pe hum agar unko combine karne ki koshish kare hybridization technique istemal karke, so we can get the plant, but what is the surety you will get that desired result, right? So inclusion of undesirable genes and its expression can also take a role in traditional method. But genetic engineering ने इन सारे सवालों पर विराम लगा दिया. It has put an end to all the questions because we are going to find out the gene which is responsible for that particular character and that gene has to be incorporated. So the result is predictable and it is easily obtained. Right? So what are the techniques? What are the techniques that we are going to talk about in this genetic engineering? The first thing, creation of recombinant DNA. हम बात करेंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए. वेरी सिंपल, यू कैन अंडरस्टैंड, दो चीजों को मिला दे जैसे अंग्रेजी और हिंदी, इंग्लिश यू कॉल, राइट, अ फॉरेन डीएनए एंड एक जो वेक्टर का डीएनए है, अगर दोनों को मिला दिया जाए, राइट, सो यू विल फाउंड अ रिकॉम्बिनेंट डीएनए. अब यहाँ पे क्या कॉम्प्लिकेशन है, क्या किन चीजों की जरूरत होगी, हाउ विल यू कट दिस डीएनए एंड हाउ विल यू ज्वाइन दिस डीएनए.
So cutting and joining wala jo problem hai, that was solved by the discoveries made by two different scientists. Right? Herbert Boyer, ye left hand side mein dekhiye tasveer, this gentleman Herbert Boyer and Stanley Cohen. In dono ka contribution bahut important hai. They are credited to form first recombinant DNA. Herbert Boyer hai, he worked on restriction enzymes. Aur inhone dekha, ye wo enzymes hai jo DNA ko ek khas tarike se cut karti. So DNA ko khas tarike se cut karke kuch sticky end ki tarah banati hai. Right? So he found a method of cutting the DNA in a specific manner. Aur ek dusra enzyme jiska naam hai DNA ligase, jo DNA ko jodti hai. जोड़ने का मतलब है क्रिएशन ऑफ द बॉन्ड, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को क्रिएट करना, काटने का मतलब है फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को कट करना. और कोहेन ने खास तरह के रिंगलेट ऑफ डीएनए जिसे आप कहते हैं प्लाज्मिड, उनको ढूंढ निकाला. और प्लाज्मिड को सेल से बाहर निकालना और फिर प्लाज्मिड को सेल में डालने की टेक्निक विकसित कर ली कोहेन ने. तो कोहेन और बोयर जब दो जीनियस एक साथ मिले, देन व्हाट हैपेंड, रिकॉम्बिनेंट डीएनए भी बना और जेनेटिक इंजीनियरिंग मूव टू अ न्यू स्टेप. So, creation of recombinant DNA, gene transfer into host organism, gene cloning, ये तीन important avenue की बात आप देख लीजिए. और आपने पढ़ा था last semester में कि when in Griffith, what happened in Griffith's experiment, transformation of the R type of bacteria into S type by taking up some molecule. What was that molecule? That was discovered later. So, creation of recombinant DNA, gene transfer into host organism and gene cloning. ये तीन avenues आपको ध्यान में रखने हैं. So, मैं बात कर रहा था Stanley Cohen और Herbert Boyer की. I've already shared you the details, what they mastered in. Cohen isolated the plasmids, or what are plasmids? The ringlets of DNA found in bacteria, right? And Boyer worked on restriction enzyme. So, they are credited to make first recombinant DNA. 1972. उन्होंने क्या किया, एक बैक्टीरियम को चूज किया जिसका नाम था सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम. आप नाम याद रख लीजिए, ये नाम बहुत जरूरी है क्योंकि कई बार पूछा जाता हाउ इट वाज क्रिएटेड. तो सैल्मोनेला टाइफीम्यूरियम को उन्होंने सेलेक्ट किया और उसमें से निकाले प्लाज्मिड. उसमें से उन्होंने एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन को आइसोलेट किया और प्लाज्मिड के अंदर में उन्होंने डाला. अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है. What is happening? Bacteria, वहां से प्लाज्मिड निकाला. प्लाज्मिड के अंदर में देखिए जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की मदद से फॉरेन डीएनए और प्लाज्मिड को जोड़ के एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बना. देखिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, उस एंजाइम के बारे में हम डिटेल्स में बात करेंगे. और लाइगेज ने उसे जोड़ दिया. सो नाउ वी हैव गॉट रिकॉम्बिनेंट डीएनए. यानी इस डीएनए में खासियत है, दिस डीएनए कंटेन्स जीन दैट कॉन्फर्स एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस. और अब इस प्लाज्मिड को इंसर्ट किया गया इकोलाई में. जब इसे इकोलाई में इंसर्ट किया गया तो इट वॉज डिस्कवर्ड दैट इकोलाई ऑल्सो गेन्ड रेजिस्टेंस टूवर्ड्स दैट पर्टिकुलर एंटीबायोटिक. सो वट इज द कॉन्सेप्ट नाउ? द कॉन्सेप्ट इज बाय ट्रांसफरिंग अ जीन अलाउिंग इन टू अ डिफरेंट ऑर्गेनिज्म द प्रॉपर्टी कैन ऑल्सो बी ट्रांसफर्ड. Right, that was the basic understanding. Okay, so in this case, हमने जो enzyme का इस्तेमाल किया cut करने के लिए, that was restriction endonuclease, और उसे बाद में molecular scissor के नाम से जाना गया, और ligase को molecular glue के नाम से जाना गया. Right, so this joining of two DNA pieces resulted in creation of recombinant DNA. Okay. और रिकॉम्बिनेंट डीएनए रेप्लिकेटेड जो वो जब डाला गया इकोलाई में, इट स्टार्टेड रेप्लिकेटिंग ऑटोनोमसली क्योंकि प्लाज्मिड्स आर नॉट फाउंड इन द क्रोमोसोम, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए. तो अगर उसकी डेफिनेशन की बात कही जाए तो क्या कह सकते हैं, प्लाज्मिड कैसे डिफाइन करेंगे, याद कर लीजिए, ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए. ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए प्लाज्मिड की परिभाषा और डेफिनेशन कई बार पूछी जा चुकी है. नाउ वी विल हैव अ लुक एट द टूल्स ऑफ बायोटेक्नोलॉजी. बायोटेक्नोलॉजी में किन टूल्स का हम इस्तेमाल करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे एंजाइम्स की. एंजाइम्स में कई प्रकार के एंजाइम्स होंगे, क्लीविंग एंजाइम्स जो कट करेंगे डीएनए को
exonucleus, normal endonucleus, and then finally restriction endonucleus. How they are different, we'll talk about them in a moment. Lysing enzymes, lysozyme, cellulase, chitinase. Cell wall ko break karne ke liye lysing enzyme ki zarurat hoti hai. Synthesizing enzymes, jo naye molecules banayenge, reverse transcriptase, RNA se DNA banane wala, DNA polymerase, DNA ko replication mein madad karne ke liye, aur joining enzymes, jaise DNA ligase. Uske baad, jo DNA cut ki karenge, unko separate karne ke liye technique ki zarurat hogi, that is gel electrophoresis. Phir hume chahiye cloning vector, jisme hum recombinant DNA banakar, usme dal sake aur recombinant DNA bane. So ye plasmid ho sakta hai, cosmid ho sakta hai, bacteriophage ho sakte hai. Then we find a competent host. Ab host ko competent bana ke unke andar us plasmid recombinant DNA ko dalna. Ab itna aasan nahi hai dalna. Dalne ke liye us organism ko competent banana padega taki wo recombinant DNA ko le sake. There are different methods that we'll study. Chemical method, electroporation, gene gun, microinjection, right? So these were the tools of biotechnology that we will talk about. Broadly, enzymes, gel electrophoresis, cloning vector, competent host. We'll also read about some other techniques in between. So first of all, the enzymes, as we know, we have got exonucleus, endonucleus, and restriction endonucleus. So sabse pehle hum baat karenge restriction endonucleus aur ligase, ye do enzyme ki baat karenge. Ab baat kare hum cleaving enzyme exonucleus ki, to yahan pe hamare paas exonucleus jo enzyme hai, nucleic acid pe kaam karta hai. It works on nucleic acid, DNA aur RNA, right? So ye DNA ko dono end se cut karta hai, matlab it cannot cut the DNA from within. Normal endonucleus kya karti hai, DNA ko beech se cut kar sakti hai, in between end se cut kar sakti hai, right? So restriction endonucleus, ye khas endonucleus discover hui bacteria se, eubacteria. Yahan pe thoda sa immune system ke development ki baat aap samajh sakte hain ki bacteria were affected by virus jinko hum kehte hain bacteriophages. Aur ye bacteriophages, how do they act? They infect the bacteria, insert its DNA inside the bacteria, and that DNA takes control of the bacterial DNA and now forms virus particles. So bacteria ke andar mein ye khas restriction endonucleus ye maujood hoti hai jo viral jis prakar se DNA aa rahi hai, viral DNA unko cleave kar deti hai, cut kar deti hai, theek hai, and wo ek khas sequence ko recognize karke cut karti hai jise hum restriction site kehte hain, isliye is enzyme ka naam hua restriction endonucleus. आप यहां पर देख सकते हैं कार्टून में हाउ दिस इज वर्किंग. न्यूक्लियस, एक्सोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस. अब आप अगर डीएनए टेम्पलेट को देखेंगे, एक्सोन्यूक्लियस ने अगर कट किया है तो साइड से आपको फ्रैगमेंट्स दिखाई देंगे, यू सी हियर आउट, और एंडोन्यूक्लियस कट किया है तो बीच में फ्रेगमेंट दिखाई देंगे. रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की बात कर लेते हैं, राइट? पहला रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो डिस्कवर किया गया, दैट वाज हिंड टू. एक बैक्टीरिया है हिमोफिलस इन्फ्लुएंजा, और इसे खोजने का श्रेय तीन वैज्ञानिकों को जाता है, नाथन्स, आर्बर एंड स्मिथ, जिसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज दिया गया. वर्नर आर्बर, डेनियल नाथन्स एंड हेवल्टन ओ स्मिथ, ये तीन वैज्ञानिक ने खोज किया रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस का. अब देखिए काम कैसे करता है. ये मान लेते हैं आपका बैक्टीरिया है, दिस इज द बैक्टीरिया दैट यू गॉट, and this is the bacteriophage. So what's going to do? It's going to deliver its DNA inside the bacteria, and that DNA will now try to take control of the DNA of bacteria. Now there are some specific enzyme jiski baat hum kar rahe hain, restriction endonuclease, that will come and cleave the DNA, and hence it protects the bacteria from bacteriophage. Ab ek khas baat hai, ये जो एंजाइम है ये कुछ खास साइट्स या सीक्वेंस को आइडेंटिफाई करती है जहां से वो कट करती है, दैट इज कॉल्ड रेस्ट्रिक्शन साइट. तो यहां एक सवाल आता है, क्या वो रेस्ट्रिक्शन साइट बैक्टीरिया के डीएनए में मौजूद नहीं है? बिल्कुल है, इट इज देयर, बट देन व्हाई डज इट नॉट कट इट्स ओन डीएनए? बिकॉज आप यहां कुछ डॉट्स देख रहे हैं, द रेस्ट्रिक्शन साइट्स आर मास्क्ड बाय अ मिथाइल ग्रुप, सो दैट दिस एंजाइम फेल्स टू रिकॉग्नाइज the restriction site, and hence it saves its own DNA.
राइट. सो दिस इज द बेसिक अंडरस्टैंडिंग. यहां से एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है. नाउ हाउ टू नेम दिस रेस्ट्रिक्शन इनटू न्यूक्लियस. उनके नाम रखने का तरीका विशिष्ट है एंड वन क्वेश्चन मे कम फ्रॉम दिस नेमिंग ए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम. अब देखिए यहाँ पे एक नाम रखा गया है इको आर वन ई कैप्स सीओ स्मॉल आर कैप्स एंड वन इन रोमन. व्हाट इज द कन्वेंशन. द फर्स्ट लेटर शुड बी इन कैपिटल एंड दैट इज टेकन फ्रॉम द नेम ऑफ द जीनस. एस्टिरिशिया से ई लिया गया. टू लेटर्स ऑफ स्पीसीज इन लोअर केस कोलाई से सीओ लिया गया एंड फर्स्ट लेटर ऑफ द स्ट्रेन आर वाई 13 का आर लिया गया. और जिस ऑर्डर में वो डिस्कवर हुए हैं फर्स्ट एंजाइम टू बी डिस्कवर्ड फ्रॉम दैट स्ट्रेन ऑफ बैक्टीरिया तो उसे इको आर वन के नाम से डाला गया. कई लोग इको इकोरी पढ़ते हैं. दैट्स नॉट इकोरी इको आर वन राइट. सो एक छोटी सी अंडरस्टैंडिंग टेस्ट आप चाहें तो ले सकते हैं. बैसलस एम्लोलिक्यूफेशियंस एच स्ट्रेन राइट. सो आई थिंक लेट अस मूव फॉरवर्ड. ये आपने ऑलरेडी किया होगा. देखिए बैम एच वन हिंज थ्री सो थ्री ए राइट. सो दिस इज हाउ थ्री ए वन दिस इज हाउ वी राइट द नेम ऑफ रेस्ट्रिक्शन ड्यू न्यूक्लियस. इसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए. जनरली बैम एच वन या इको आर वन या हिंज थ्री ये पूछा जा सकता है कि हिंज स्टैंड फॉर वॉट. चलिए नाउ वी टॉक अबाउट रेस्ट्रिक्शन साइट्स. क्या होती है रेस्ट्रिक्शन साइट्स. डीएनए के अंदर में कुछ खास सीक्वेंस होती हैं जो पैलिंड्रोमिक होती हैं. पैलिंड्रोमिक का क्या मतलब. दैट स्ट्रेच ऑफ डीएनए रीड सेम फ्रॉम बोथ द एंड्स. आप देखिए यहां पे इफ यू वुड लाइक टू सी फ्रॉम हियर सी दिस इट इज रीडिंग जी ए ए टी टी सी फ्रॉम दिस एंड एंड जी ए ए टी टी सी फ्रॉम दिस एंड. सो दिस स्ट्रेच ऑफ डीएनए रीड सेम फ्रॉम बोथ डायरेक्शन 5' टू 3' एंड 3' टू 5'. So this is going to be a recognition site for a particular restriction enzyme. Or what restriction enzyme hai? EPO R1. So what is the restriction site? GAATTC. Yani, ye enzyme jab bhi kaam karega, sabse pehle dhundega wo site jahan pe jaake ye cut kar sakta hai. And that site is GAATTC. Ab ye seedhe yahan se cut nahi karega. G aur A ke beech mein ye cut lagayega. Dono end par. I'll show you through animation here out. See. कट किया राइट. एंड देन व्हाट हैपेंस द हाइड्रोजन बॉन्ड इज ब्रोकन यू गेट टू पीसेस. अब देखिए दोनों पीसेस में ये हैंगिंग एंड है ये स्टिकी एंड बने. और यही बात मैं कह रहा था हर्बर्ट बॉयर इसी बात को वो ढूंढ कर निकाल चुके थे. ये एंजाइम अगर एक डीएनए को ऐसे काटा तो इसके पास एक हैंगिंग बेस होगा टी टी ए ए और दूसरे वाले के पास भी TTA. अगर ये दोनों एक दूसरे के पास हैं तो दिस कैन जॉइन एंड फॉर्म अ कंटिन्यूअस डीएनए. सो दिस वाज वन कॉन्सेप्ट राइट. किस प्रकार से आप देखिए कैसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम काम करता है. इट कट्स बोथ द डीएनए एट द सेम साइट क्योंकि उसके लिए रेस्ट्रिक्शन साइट इज GAATTC. और कट करने के बाद जो दो स्टिकी एंड बने वो आपस में जोड़ा जा सकता है एंड यू फाइंड हियर आउट अ न्यू रिकॉम्बिनेंट डीएनए इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दिस डायग्राम को बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए. देख लीजिए एक बार बना लीजिए राइट. यहाँ से डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन और इससे रिलेटेड छोटे छोटे क्वेश्चन पूछा जा सकता है 5 marks क्वेश्चन में. एंजाइम में वी टॉक अबाउट डीएनए लाइगेज जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड बनाता है और उसे हम लोग मॉलिक्यूलर ग्लू कहते हैं. देखिए दिस हाउ लाइगेज वर्क्स. Then we talk about another technique जिसकी बात हमने की थी that is gel electrophoresis. जब DNA को cut किया जाएगा क्योंकि unless you cut the DNA you cannot join it with another piece of DNA. But DNA is a very small molecule, so cutting it and then separating it is a big task. How do you separate it? How do you know where that DNA is? उसके लिए Tiselius ने 1937 में एक खास टेक्निक का इस्तेमाल किया जिसका नाम था gel electrophoresis. अब इसकी टेक्निक क्या है. टेक्निक समझने से पहले दो बातों पे ध्यान ले लेते हैं. डीएनए नेगेटिवली चार्ज है. कैसा. नेगेटिवली चार्ज राइट. तो क्या होगा अगर हम उसे इलेक्ट्रिक फील्ड में डालेंगे तो इट विल मूव टुवर्ड्स पॉजिटिव एंड जिसे आप कहते हैं एनोड. पहली बात. दूसरी बात जितना छोटा पार्टिकल होगा वो उतना दूर जाएगा. सो रिलेटिव साइज एंड नेगेटिव चार्ज दीज आर द टू फैक्टर्स दैट गाइड्स
मूवमेंट ऑफ डीएनए इन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, है ना। डीएनए सैंपल को एक खास तरह के वेल में डालेंगे, ये मशीन है देखिए, आई टॉक अबाउट दिस मशीन, बीच में ये ट्रे लगा है, इसको कास्टिंग ट्रे कहते हैं, दो एंड जुड़ा हुआ है, एक कैथोड से और एक एनोड से, इसमें प्लास्टिक की कंघी से आप वेल बना सकते हैं, राइट। ये जो वेल दिखाई दे रहा है, और इसके अंदर में हम डीएनए के सैंपल को लोड कर सकते हैं, और जब बिजली चलेगी, व्हेन यू पास द करंट, देन व्हाट हैपेंस, द डीएनए मूव्स। बट डीएनए नॉर्मली कलर्ड नहीं है, तो कैसे ये काम करेगा। डीएनए को नॉर्मली हम डाई करते हैं इथिडियम ब्रोमाइड से, ताकि उसे हम देख सके, और साथ में चूंकि इस जेल के अंदर में कैसे देख पाएंगे, तो डीएनए को हम मिलाएंगे एक खास प्रकार की केमिकल से, जिसका नाम है ब्रोमोफेनॉल ब्लू और ग्लिसरॉल, इसको हम लोग लोडिंग बफर के रूप में कहते हैं, राइट। सो जब भी ये मूव करेगी डीएनए, तो एक ब्लूइश स्ट्रेच आगे की ओर जाता दिखाई देगा, राइट। दैट इज हाउ वी कैन सी। सो डीएनए को फ्रेगमेंट कौन करता है? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। दिस आर द पॉइंट्स दैट यू मस्ट रिमेंबर। और डीएनए फ्रेगमेंट कैसे रिजॉल्व होंगे, कैसे मूव करेंगे? निगेटिवली चार्ज है, सो दे कैन बी सेपरेटेड बाई फोर्सिंग देम टू मूव टूवर्ड्स एनोड इन इलेक्ट्रिक फील्ड, राइट। और यहाँ जो मैट्रिक्स यूज किया गया, जिसके थ्रू ये डीएनए मूव कर रही है, दैट इज एगारोज, जिसे हम सी वीड्स एल्गी से हम निकालते हैं, राइट। डीएनए फ्रेगमेंट्स अपने साइज के हिसाब से मूव आउट करेंगी, जो छोटी होंगी वो बहुत दूर तक जाएंगी, और जो बड़ी होंगी वो कम दूर तक जाएंगी, राइट। और मैंने पहले कहा था कि डीएनए को स्टेन किया गया है किस चीज से? इथिडियम ब्रोमाइड से। अभी भी डीएनए नॉर्मल आई को नहीं दिखाई देगा, दिस डीएनए हैज टू बी टेकन इनटू अ चेंबर जहां अल्ट्रावायलेट रेज होंगे। तो इथिडियम ब्रोमाइड ऑन एक्सपोजर टू अल्ट्रावायलेट रेज गिव्स यू ऑरेंजिश बैंड, ये ऑरेंजिश बैंड आपको यहां दिखाई देगा, राइट। सो अब ये बैंड जो सेपरेट हो चुका है, इसे जेल से कटआउट करके बाहर निकालने का काम करते हैं, उस प्रोसेस का नाम है इल्यूशन, राइट। और अब हमें पता चल गया है कि कौन सा वाला डीएनए कितने जगह पे आएगा, उसे हम निकाल लेंगे, एंड दैट डीएनए इसके नंबर कॉपी बहुत सारा बनाना है, और फिर उसको यूज करना है इन रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। देखिए इस एनिमेशन को देखिए, यस, तो ये लेबलिंग भी इंपॉर्टेंट है, कई बार आपको शॉर्टर फ्रेगमेंट, लॉन्गर फ्रेगमेंट, इसकी लेबलिंग दी जा सकती है। सो नाउ यू नो डीएनए किस प्रकार से, और ये जो बॉक्स की बात मैं कर रहा था इल्यूशन के बाद, इसका बॉक्स का नाम है ट्रांस इल्यूमिनेटर, यूवी बॉक्स, वेयर यू कैन फाइंड दिस। सो वी हैव ऑलरेडी सीन अबाउट द एंजाइम्स, राइट, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। Now we talk about the cloning vector and how to make the host competent, right? So we focus ourselves on cloning vector. और तब तक मैं बता दूं कि अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो you can have a look at them. I have already shared the video of chapter number 8 and chapter number 10. Overall, it's a 2-hour video which will cover both the chapters. So you can see them and ensure that your concept is crystal clear. जिन लोगों ने form fill up किए थे, उनके लिए already मैंने उनको materials और भी share किए हैं, that helps them into developing themselves into a scoring candidate. Nowadays, electricity is also scarce here out. So I have to make the video as and when time is available or electricity is available, right? Cloning vector की बात करते हैं। ये plasmid हो सकते हैं, cosmid हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, but होते क्या cloning vector? Cloning vector की बात करें, so they are extra chromosomal replicons, है ना? So of DNA which can be isolated and can replicate independently, यानी autonomously replicate कर सकते हैं। और छोटे से यहाँ पे concept और रख लीजिए। अगर एक वेक्टर रेप्लिकेट करता है दो होस्ट में, तो उसको कहते हैं शटल वेक्टर। वेक्टर का कॉन्सेप्ट वही मलेरियल पैरासाइट वाला, आप ध्यान में रख लीजिए। क्लोनिंग वेक्टर की बात करते हैं, जैसे फीमेल एनोफिलस प्लाज्मोडियम को एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल तक ट्रांसफर करने का काम करती है, वैसे ही ये वेक्टर्स है। तो अगर एक वेक्टर
दो होस्ट में रेप्लिकेट कर सकती है, दैट इज कॉल्ड एज सटल वेक्टर. एंड सबसे कॉमनली अवेलेबल क्लोनिंग वेक्टर है प्लाज्मिड्स, राइट. प्लाज्मिड्स आर ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए जो कि बैक्टीरिया में पाया जाता है समटाइम इन ईस्ट. और इस प्लाज्मिड शब्द को कॉइन किया था जोशुआ लिडलबर्ग ने. कॉस्मिड्स क्या होते हैं? दे आर द हाइब्रिड प्लाज्मिड जिसमें कि लैम्डा फेज से कॉस सीक्वेंस लिया जाता है ना, और प्लाज्मिड में जोड़ा जाता है. बैक्टीरियोफेज एज यू नो द बैक्टीरिया द वायरस दैट इन्फेक्ट्स बैक्टीरिया, सो वहां भी वो डीएनए ट्रांसफर करता है, तो दैट कैन ऑल्सो बी एक्ट एज अ वेक्टर. फिर फैजमिड्स, याक एंड बैक, आपने चैप्टर नंबर 6 में पढ़ा होगा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में कि ह्यूमन क्रोमोसोम बहुत बड़ा होता है तो उसको कॉपी करने के लिए हमें आर्टिफिशियल क्रोमोसोम की जरूरत होती है, विच हैपेंस टू बी याक, ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम एंड बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम. जैसा कि मैंने बताया कि प्लाज्मिड वॉज डिस्कवर्ड बाई जोशुआ लिडलबर्ग इन 1952. और कैसे डिफाइन करते हैं? ऑटोनोमसली रेप्लीकेटिंग एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल सर्कुलर डीएनए, राइट. इट कैन ऑकर नेचुरली एंड ऑल्सो कैन बी मेड आर्टिफिशियली. ये प्लाज्मिड्स को आर्टिफिशियली भी बनाया जा सकता है, जैसे यहाँ जो एग्जाम्पल आप देख रहे हैं आर्टिफिशियली प्लाज्मिड, दैट इज PBR322, प्लाज्मिड ऑफ बॉलीवर एंड रॉड्रिगेज 322, राइट. और जो क्लोनिंग वेक्टर्स हैं क्या किस काम में आएंगे? फॉरेन डीएनए को इंसर्ट करने के लिए, ताकि दूसरे डीएनए उस डीएनए को दूसरे सेल में पहुंचा सकें. और चूंकि ये रेप्लीकेट करते हैं तो जो दूसरा सेल है उसके अंदर में बहुत सारी कॉपीज वो बना सकते हैं. जो कॉमनली यूज वेक्टर सिस्टम है प्लाज्मिड्स, बैक्टीरियोफेज, कॉस्मिड्स, याक, बैक, बकिलोवायरस, S40 वायरस, रेट्रोवायरस एंड व्हाट नॉट. Now let us see very important question. ये question आने की probability सबसे ज्यादा है characteristics of cloning vector. Cloning vector में क्या गुण होने चाहिए? What वो characteristics can be there in the cloning vector? Cloning vector should have following characteristics. It should have origin of replication. यहाँ देखिए, आप यहाँ देखिए, ये ORI है, यानी this is the place of initiating replication. और ये copy number भी control करता है, तो एक ideal vector की high copy number होना चाहिए. It should create more copies of itself. Then we have got rope, protein for replication. DNA polymerase यहां पहचानेगा, यहां आके अपने आपको बाइंड करेगा और फिर ओरिजिन से आगे रेप्लीकेशन शुरू करेगा. सिलेक्टेबल मार्कर, कैसे पता चलेगा कि कौन सा प्लाज्मिड रिकॉम्बिनेंट है कौन सा नहीं है? सो वी नीड टू हैव सम मार्कर, सिलेक्टेबल मार्कर. और खास करके यहां देखिए, यहां पे दो साइट आपको दिखाई देगा, एम्पिसलिन आर लिखा हुआ है, एम्पिसलिन रेजिस्टेंस साइट, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस साइट. ये वो साइट्स हैं जिनके कारण, ये वो जीन्स हैं जिनके कारण उस बैक्टीरिया को ये एम्पिसलिन कुछ नहीं कर पाता है, या दे आर रेजिस्टेंट टू दिस. रेस्ट्रिक्शन साइट जहां पे फॉरेन जीन को इंसर्ट कर दिया जाता है, देखिए अलग अलग एंजाइम के नाम का रेस्ट्रिक्शन साइट है, स्मॉल साइज, ताकि उसे आसानी से हैंडल किया जा सकता है. तो अगर आपसे पूछा जाए कैरेक्टरिस्टिक क्लोनिंग वेक्टर, यू एटलीस्ट राइट दिस 3. इट शुड हैव ORI, राइट. सो व्हाट डज इट मार्क? दिस प्रोसेस मार्क्स ऑटोनॉमस रेप्लिकेशन इन वेक्टर. ORI इज अ स्पेसिफिक सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड इन डीएनए फ्रॉम वेयर रेप्लिकेशन स्टार्ट्स. व्हेन फॉरेन डीएनए इज लिंक्ड टू दिस सीक्वेंस, देन अलॉन्ग विद वेक्टर रेप्लिकेशन फॉरेन डीएनए ऑल्सो मल्टीप्लाइज, राइट. सिलेक्टेबल मार्कर, एक ऐसा जीन जिसकी एक्सप्रेशन अलाउ करती है टू ट्रांसफॉर्म बिटवीन टू डिफरेंशिएट बिटवीन ट्रांसफॉर्मेंट एंड नॉन ट्रांसफॉर्मेंट. तो जनरली जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है उसको हम इस्तेमाल करते हैं सिलेक्टेबल मार्कर. और रिस्ट्रिक्शन साइट, वो साइट जहां पे एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम कट करेगा, दूसरे डीएनए को वहीं से कट करा और उस डीएनए को वहां पे जोड़ा जा सकता है. आपने जो एब्रिविएशंस देखा है, जैसा नॉमनक्लेचर आपने पढ़ा था उसके हिसाब से आप उसे आइडेंटिफाई कर लीजिए. अगर बात करें BAM1 की, तो इट इज कौन सा सोर्स हुआ उसका? बैसिलस एमिलो लिक्विफेसियंस, सैल वन, स्ट्रेप्टोमाइसिस अल्बस, PVU2, प्रोटीज वल्गारिस, PST, प्रोविडेंशिया एस्टुआर्टी, PVU, प्रोटीज वल्गारिस, एस्टुरेशिया कोलाई, इको R1, राइट. तो क्या चीजें खास हो गई? सिलेक्टेबल मार्कर का होना जरूरी है, रेस्ट्रिक्शन साइट का होना जरूरी है, ऑरिजिन का होना जरूरी है, रॉप का होना जरूरी है. ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जिन्हें आप ध्यान से रखें, अपने जहन में रखें. दिस कैनॉट बी इग्नोर्ड एट ऑल. नाउ थोड़ा सा डिटेल्स में हम पढ़ लेते हैं सिलेक्टेबल मार्कर.
ये जो रेजिस्टेंस साइट है, चाहे वो एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस साइट हो, बहुत ध्यान से समझिएगा, या टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस साइट हो, जब तक ये इंटैक्ट होता है, यानी इसके अंदर में सिर्फ यही जीन है जो नॉर्मली प्रेजेंट थे, तब तक अगर इस प्लाज्मिड को किसी ऑर्गेनिज्म में डाल देंगे तो वो रेजिस्टेंट होगा एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन से, राइट। यदि आपने इसके अंदर कोई दूसरा सीक्वेंस, जैसे ये सेल वन है, यहां कोई डीएनए पीस को डाल दिया, तो इसकी रेजिस्टेंस हो जाएगी समाप्त। और अब इस बैक्टीरिया को अगर आप टेट्रासाइक्लिन मीडियम में डालेंगे तो इट स्टार्ट्स डाइंग, बट एम्पिसिलिन में ये नहीं मरेगा। ऑन द कॉन्ट्ररी, अगर यहां आपने डाला डीएनए को, तो ये रेजिस्टेंस खत्म हो जाएगा, राइट। सो ऑन इंसर्टिंग द सीक्वेंस इन एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, द रेजिस्टेंस विल बी लॉस्ट एंड बैक्टीरिया विल डाई इन द मीडियम दैट कंटेन्स गिवन एंटीबायोटिक, राइट। तो इससे फायदा क्या हुआ, रिकॉम्बिनेंट कौन है, नॉन रिकॉम्बिनेंट कौन है, इसको आइसोलेट करने में। लेकिन एक दिक्कत भी है, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू प्लेट द बैक्टीरिया इन टू टू डिफरेंट प्लेट्स कंटेनिंग डिफरेंट एंटीबायोटिक्स, ये बहुत कंबरसम है। तो क्या किया जाए, हाउ डू वी नो विच इज रिकॉम्बिनेंट विच इज नॉट, इसके लिए एक नई टेक्निक का इस्तेमाल किया गया, जिसे कहा गया ऑल्टरनेट सेलेक्टेबल मार्कर, अ न्यू टेक्निक हैज बीन डेवलप्ड, राइट, यूज्ड टू सेलेक्ट ट्रांसफॉर्मेट। सो यहां पे कॉन्सेप्ट क्या है, इंसर्शन एंड एक्टिवेशन। इस प्लाज्मिड के अंदर में एक खास जीन के लिए सीक्वेंस डाला गया, जैसे यहां पे जिस जीन का एग्जांपल ले रहे हैं, बीटा गैलेक्टोसाइडेस, ये जीन नॉर्मल है, अभी ये एंजाइम बना रहा है। जैसे इस जीन वाले सीक्वेंस के अंदर में आप कोई पीस ऑफ डीएनए डालते हैं, रिजल्ट विल बी सेम, द जीन विल नॉट बी फॉर्म्ड, द एंजाइम विल नॉट बी फॉर्म्ड, वो जीन अपने आप को एक्सप्रेस नहीं करेगा, राइट। सो दिस इज अगेन कॉल्ड एज इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। अब यहां एग्जाम्पल देख लीजिए, ये प्लाज्मिड है वेक्टर, ये फॉरेन डीएनए है ना, हमने क्या किया, ये वाला पार्ट जो एंजाइम के लिए है, यहां पे हमने लैक जेड एंजाइम वाले पार्ट में डीएनए को डाल दिया। सो क्या बीटा गैलेक्टोसाइडेस बनेगा, नहीं बनेगा। अगर नहीं बनेगा तो क्या होगा, वो एंजाइम ही नहीं है, तो कलर चेंजिंग सब्सटेंस डाल भी दें तो वो कोई रिएक्शन नहीं करेगा, और कॉलोनी का कलर कैसा रहेगा, व्हाइट। यानी व्हाइट कॉलोनी का होना ये बताता है कि दिस प्लाज्मिड हैज बीन ट्रांसफॉर्म्ड, दिस प्लाज्मिड हैज बीन ट्रांसफॉर्म्ड। यदि आप उसे कहीं बाहर डालें तो ब्लू कॉलोनीज, या नहीं कोई इंसर्ट नहीं है उसमें, देन व्हाट हैपेंस, इट विल अगेन फॉर्म ब्लू कॉलोनी, क्योंकि इंसर्ट नहीं है तो इट विल फॉर्म बीटा गैलेक्टोसाइडेस, एंड बी दैट बीटा गैलेक्टोसाइडेस व्हाट विल इट डू, वो क्रोमोजेनिक सब्सटेंस को का कलर चेंज कर देगा ब्लू कॉलोनीज। यानी कॉलोनी का कलर देखकर आप बता सकते हैं कि वेदर इट इज ट्रांसफॉर्म्ड और नॉन ट्रांसफॉर्म्ड, दिस इज कॉल्ड एज ऑल्टरनेट सेलेक्टेबल मार्कर, राइट। सो रिकॉम्बिनेंट क्या करेंगी, डू नॉट प्रोड्यूस अ ब्लू कलर्ड कॉलोनीज, ध्यान में रख लीजिए, राइट, इन प्रेजेंस ऑफ क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट। जबकि नॉन रिकॉम्बिनेंट क्या करेंगी, ब्लू कलर कॉलोनीज ही बनाएंगी। व्हाई, बिकॉज द जीन लैक जेड जीन कैन एक्सप्रेस इटसेल्फ एंड व्हाट इज बीइंग फॉर्म्ड देयर आउट, बीटा गैलेक्टोसाइडेस, ये ऑलरेडी बन रही है, जिसकी वजह से क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट का कलर चेंज कर पा रही है और ब्लू कलर की कॉलोनीज आपको दिखाई दे रही है। This is alternate selectable marker. So these two slides are very, very important. अब बात आती है, आपने डाल तो दिया। I am moving a bit fast so that I can give you crisp revision for your topic, right? Now इस vector को कैसे डाला जाए? भाई आपने plasmid के अंदर में DNA डाल दिया, recombinant DNA तैयार। अब दूसरा cell, जैसे bacteria, why it will take that? It needs to be made competent to take that recombinant DNA. उसके कई सारे तरीके हैं, chemical, physical and vector. तो हम बात करेंगे vectorless gene transfer की, जिसमें किसी vector की जरूरत नहीं हो। Generally vector कुछ खास होंगी, जैसे Agrobacterium tumefaciens एक bacteria है, या tobacco mosaic virus, लेकिन हम अभी बात करेंगे
उन तरीकों की जिसमें वेक्टर की जरूरत नहीं है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे सेल वॉल को रिमूव करेंगे, चाहे काइटिनेज हो या लाइसोजाइम हो या सेलुलोज हो, है ना। उसके बाद सेल वॉल को ट्रीट करेंगे डाइवेलेंट कैटायन से। डाइवेलेंट कैटायन एनी कैटायन जैसे कैल्शियम या मैग्नीशियम सॉल्ट। क्यों ऐसा करेंगे? इसलिए ऐसा करेंगे क्योंकि डीएनए पे ऑलरेडी जो नेगेटिव चार्ज है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, नेगेटिव फॉस्फोलिपिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए डाइवेलेंट कैटायन काफी होते हैं। क्योंकि मेम्ब्रेन जो है बेसिकली जिससे डीएनए को पास करना है, वो कैसा मेम्ब्रेन है? हाइड्रोफोबिक, राइट? एंड डीएनए हैज टू पास थ्रू दैट व्हिच डज नॉट अलाउ नॉर्मली, राइट? तो अभी सेल को ट्रीट किया गया डाइवेलेंट कैटायन से, देन हीट शॉक दिया गया किसको? सेल को जिसके अंदर में जाना है इस प्लाज्मिड को। हीट शॉक का क्या मतलब है? पहले 0 डिग्री पे डाला गया, फिर उसे 42 डिग्री पे ले जाया गया, एंड देन आफ्टर अगेन बैक टू 0 डिग्री। इससे सेल की परमेबिलिटी बढ़ गई, एंड सेल की परमेबिलिटी बढ़ जाने का मतलब है पोर के साइज बड़े बड़े हो गए, और द रिकॉम्बिनेंट डीएनए और द वेक्टर सॉरी प्लाज्मिड्स कैन बी टेकन इनसाइड, राइट? और भी तरीके हैं, केमिकल मेथड, जनरली प्रोटोप्लास्ट और जीन दोनों को रखा जाए एक खास तरह के केमिकल में जिसको पीईजी कहते हैं, पॉलीथिलीन ग्लाइकोल, तो उससे भी ये जीन होस्ट के अंदर में भेजने में मदद मिलती है। सेल्स को अगर हाई वोल्टेज पर रख दिया जाए थोड़े समय के लिए, तो उनमें बड़े बड़े पोर्स हो जाते हैं विच अलाउज द डीएनए टू मूव इनसाइड इजिली। कुछ केसेस में जैसे प्लांट सेल के केस हैं, उनमें खास प्रकार के डिवाइस बनाई गई जिसको कहते हैं जीन गन या बायोलिस्टिक्स, ये इंपॉर्टेंट है बायोलिस्टिक्स। तो उसमें क्या होगा, डीएनए को हम कोट करेंगे गोल्ड या टंगस्टन के बॉल पे और उसे शॉर्ट करेंगे, इतने मोमेंटम शॉर्ट करेंगे ताकि वो न्यूक्लियस तक पहुंच जाए, और माइक्रो इंजेक्शन सीधे सीधे जीन को सेल के न्यूक्लियस तक पहुंचाना, जैसे ओवम के अंदर में स्पर्म के कॉम्बिनेशन को पहुंचाना, है ना, ताकि आप आर्टिफिशियल एक फर्टिलाइजेशन कर सके, इनविट्रो फर्टिलाइजेशन वाला मामला एक्सपेडाइट कर सके। सो दीज आर डिफरेंट वेज ऑफ मेकिंग होस्ट कॉम्पिटेंट। नाउ सारी बातें हम कर ली, अब बात करते हैं उन मेजर स्टेप्स की जो जेनेटिक इंजीनियरिंग को पूरी तरीके से रैप अप करवा देगा आपको। कई स्टेप्स हैं। सबसे पहले आइसोलेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल। आपको पता है कि इस फंगाई से, एल्गी से, प्लांट से हमें डीएनए चाहिए, तो क्या करेंगे आप? सबसे पहले डीएनए कहां मौजूद होता है, वेयर इज इट फाउंड? इट इज फाउंड इनसाइड द न्यूक्लियस। सो न्यूक्लियस तक पहुंचने से पहले आपको किन किन ऑब्स्टेकल्स को पार करना पड़ेगा? सेल वॉल। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू डिसॉल्व द सेल वॉल यूजिंग सम एंजाइम्स, लाइसोजाइम, बैक्टीरियल सेल वॉल, सेलुलेज, प्लांट सेल वॉल, काइटिनेज, फंगल सेल वॉल। आरएनए को रिमूव कर देंगे राइबोन्यूक्लियस के इस्तेमाल से, प्रोटीन को रिमूव करेंगे प्रोटीज के इस्तेमाल से, बाकी मॉलिक्यूल्स को रिमूव करेंगे बाकी एप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट से, और उसके बाद हम उस मीडियम में चिल्ड इथेनॉल डालेंगे, चूंकि इट इज इनसॉल्युबल, डीएनए इज इनसॉल्युबल इथेनॉल, और वो फाइन थ्रेड की तरह दिखाई देना शुरू करेगा जिसे आप ग्लास रॉड से स्पूल करके निकाल सकते हैं। देखिए दिस इज द प्रोसेस, दिस इज हाउ यू आइसोलेट द डीएनए। अब डीएनए आइसोलेट हो गया, नाउ वी हैव टू कट देम एट अ स्पेसिफिक लोकेशन। कट हमने कर दिया, किसके इस्तेमाल से कट किया? कौन सा एंजाइम? रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। वी हैव कट देम, वी हैव क्लीव्ड देम। सेपरेट करने के लिए कौन सा टेक्निक यूज की? जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस, सेम प्रिंसिपल, नेगेटिवली चार्ज ताकि वो उस मैट्रिक्स में मूव करेंगी एनोड की तरफ, और छोटा जो होगा वो दूर तक जाएगा, राइट? अब जो डीएनए हमारे काम की वो मिल गई, सो नाउ वी हैव फॉर्म्ड रिकॉम्बिनेंट डीएनए विद हेल्प ऑफ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम एंड लाइगेज। अब जो डीएनए है, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, उसे हमें बहुत नंबर में चाहिए, बहुत सारे नंबर में चाहिए, तो उसको इंक्रीज करने के लिए एक खास तरह की टेक्नोलॉजी विकसित की गई जिसका नाम रखा गया पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। डोंट गेट कंफ्यूज, डोंट गेट इन थॉट्स, इट इज नथिंग बट सेल के बाहर डीएनए का रेप्लिकेशन है। आपने चैप्टर नंबर 6 में पढ़ा रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए। तो डीएनए के रिप्लेस करने के लिए सेल के बाहर जो तरीका इस्तेमाल किया गया उसका नाम रखा गया पीसीआर, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, और इसे ढूंढा सर कैरीमुलिस ने 1986 में, राइट? पीसीआर से बहुत सारे फायदे हैं। फायदे क्या क्या हैं? डीएनए को उनकी नंबर बढ़ाई जा सकती है, सिक्वेंसिंग किया जा सकता है, उसके बाद म्यूटेशन या मेडिकल एप्लीकेशन भी इसके बहुत सारे हैं। अगर कहीं बहुत कम अमाउंट में डीएनए है
तो फॉरेंसिक पर्पस के लिए डीएनए को वहां से आइसोलेट किया जा सकता है, एम्प्लीकेशन ऑफ क्रोमोसोमल डीएनए ताकि और सीक्वेंस का पता चल सके। इवन कोविड में आपने देखा होगा कि आरटीपीसीआर हो रहा है, राइट? पीसीआर के क्या स्टेप्स हैं, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और मेरे ख्याल से दिस इज अनदर क्वेश्चन दैट इज डेल्ट बी आस्क्ड इन एनी फॉर्म, चाहे तो वो पैसेज के फॉर्म में होगा, चाहे तो वो सिंपल कोई क्वेश्चन के फॉर्म में होगा। तीन मेजर स्टेप्स हैं। सबसे पहले डिनेचुरेशन, जो आपके पास डीएनए सीक्वेंस है, दो स्ट्रैंड है उसमें 5′ to 3′ एंड 3′ to 5′। क्या करना पड़ेगा, लेट मी फर्स्ट ऑफ ऑल शो यू हियर। ये स्ट्रैंड है, अब इस स्ट्रैंड को पहले अलग करना पड़ेगा, सो दैट ईच स्ट्रैंड एक्ट्स एज टेम्पलेट। ये करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, टेम्परेचर को रेज करना है 95 डिग्री और 15 सेकंड तक रखना है। तो ये जो रखना है ये पॉसिबल कहाँ हो पाता है, खास तरह के डिवाइस में। पिछले स्लाइड में आपने देखा था उस डिवाइस को जिसका नाम हमने रखा थर्मोसाइक्लर। ये देखिए, यहाँ लेकर चलता हूँ, दिस वन। यहाँ टेम्परेचर को आप बहुत आयत से चेंज कर सकते हैं, राइट? सो डिनेचुरेशन, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए डिनेचर्ड, मेकिंग टू सेपरेट सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए। उसके बाद नेक्स्ट, अब रेप्लिकेशन शुरू कहां से होगी, तो वील नीड टू हैव सम स्पेशल सीक्वेंस जिसको प्राइमर कहते हैं, स्ट्रेच ऑफ आरएनए, अब यहां शुरुआत होगी, राइट? तो प्राइमर को इस स्ट्रैंड से जोड़ने के लिए द टेम्परेचर हैज टू बी रिड्यूस्ड टू 62 डिग्री, एंड दिस प्रोसेस कॉल्ड एज अनीलिंग। सो प्राइमर क्या काम करेंगे, इनिशिएटर ऑफ रेप्लिकेशन, राइट? और देन एक्सटेंशन, प्राइमर्स ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड्स होंगे, देन एक्सटेंशन 72 डिग्री टेम्परेचर पे अब डीएनए पॉलीमरेज आगे बढ़ेगा। लेकिन उससे पहले आपको उसमें ऐड करना है रॉ मटेरियल। डीएनए पॉलीमरेज आपने ऐड किया, डिऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स ऐड किया, अब यहाँ एक सवाल आता है, डीएनए पॉलीमरेज इज एन एंजाइम और हाई टेम्परेचर पे एंजाइम कैसे काम करेगा, इट मे गेट डिनेचर्ड, बट ये डीएनए पॉलीमरेज खास है। दिस इज अनदर क्वेश्चन विच इज बीइंग आस्क्ड। दिस डीएनए पॉलीमरेज इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम अ सल्फर बैक्टीरिया थर्मस एक्वाटिकस, TAQ थर्मस एक्वाटिकस, इसलिए ये डीनेचर नहीं होती, इट कैन वर्क ऑन 72 डिग्री सेल्सियस। आप देखिए, सो यहां शुरुआत किया हमने, दोनों टेम्पलेट बना, सो एक डीएनए से दो डीएनए बना, दो से चार, ऐसे अगर 30 साइकिल तक रिपीट करेंगे तो तकरीबन मोर देन 1 बिलियन कॉपीज कैन बी फॉर्म्ड, राइट? देखिए इस डायग्राम को देखिए ध्यान से। डिनेचुरेशन किया, प्राइमर्स को अब अनील करेंगे, जुड़ा प्राइमर, देन एक्सटेंशन करेंगे, दिस इज हाउ लीनियर रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस। और थर्मस एक्वेटिकस का ढूंढना या ढूंढे जाना बहुत इंपॉर्टेंट घटना है, दैट इज इंपॉर्टेंट। थर्मस एक्वेटिकस इज अ हॉट स्प्रिंग बैक्टीरिया, राइट? नेक्स्ट स्टेप, इंसर्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए, आपको ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ, केमिकल फिजिकल एंड वेक्टर मेथड। जो वेक्टर जिसका इस्तेमाल करते हैं सबसे ज्यादा, दैट इज एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस, यहां भी सवाल पूछा जाता है, या टोबैको मोजैक वायरस। अब कैसे पता चलेगा कौन सा ट्रांसफॉर्म कौन सा नॉन ट्रांसफॉर्म, वेरी सिंपल, ट्रांसफॉर्म सेल नॉन ट्रांसफॉर्म सेल। अगर ट्रांसफॉर्म सेल है तो उसमें क्या होगा, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस खत्म हो जाएगा, राइट? So this is how we add nutrient medium or ampicillin. तो इसमें कौन बचेगा, नॉन ट्रांसफॉर्म सेल, है ना? दिस इज हाउ वी फाइंड। नाउ द लास्ट स्टेप, आपने सारा काम कर लिया, दूसरे ऑर्गेनिज्म में रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डाल भी दिया, नाउ ऑब्टेनिंग फॉरेन जीन प्रोडक्ट, राइट? वो होस्ट जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए को एक्सेप्ट करता है उसे हम कहते हैं हेटरोलोगस होस्ट। ये सवाल पूछा गया था लास्ट टू लास्ट ईयर, एंड प्रोटीन इनकोडिंग जीन इज एक्सप्रेस्ड इन अ हेटरोलोगस होस्ट, और उस प्रोटीन का नाम है रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन। तो किस प्रकार उसे हम आइसोलेट करेंगे, अब इनको हम ग्रो करते हैं बड़े पैमाने पे कुछ खास प्रकार के कंटेनर्स में जिनका नाम है बायो रिएक्टर्स, राइट? ये देखिए बायो रिएक्टर्स, इट विल हैव लार्ज वॉल्यूम्स, इसको प्रोसेस किया जा सकता है, लार्ज स्केल प्रोडक्शन होगा उसमें प्रोटीन्स का, या बाकी बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स बनेंगे, और रॉ मटेरियल को स्पेसिफिक प्रोडक्ट में बनाने की व्यवस्था होगी। ये आप जो देख रहे हैं वो सिंपल स्टार्टअप बायोरिएक्टर है, यहाँ आप देखिए आपके पास में टेम्परेचर सेंसर है, आपके पास एसिड बेस कंट्रोल है,
स्टरलाइजेशन है, वहां पे कुछ सैंपलिंग पॉट होगा जहां से आप सैंपल को निकाल सकते हैं, देख सकते हैं। दो प्रकार के आपको बायोरिएक्टर देखने को मिलेंगे यहाँ पे, स्टैट टैंक बायोरिएक्टर राइट एंड स्पार्स बायोरिएक्टर, ये दोनों तरह के बायोरिएक्टर आपको देखने को मिलेंगे राइट। तो ये स्टैट टैंक बायोरिएक्टर कैसे कैसे होंगे, स्मॉल वॉल्यूम्स ऑफ कल्चर कैन बी टेकन आउट फ्रॉम द रिएक्टर सैम्पलिंग पॉट के लिए। इट हैज अ फोम बीकर, यहाँ फोम बीकर है और इसे बार बार घुमाया जा सकता है आराम से। ऑक्सीजन बबल नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ पे पीएच कंट्रोल, टेम्परेचर कंट्रोल सब कुछ लगा हुआ है। लेकिन जो दूसरा है स्पार्स बायोरिएक्टर, इसमें कुछ विशेषता है, इट कैन बी स्पार्स, मतलब इसमें थोड़ी एजिटेशन करने के बाद में ऑक्सीजन बबल्स ज्यादा से ज्यादा इसमें देखा जा सकता है, और ऑक्सीजन ज्यादा होगा तो ऑक्सीजन ट्रांसफर ज्यादा होगा, जिससे कि प्रोडक्ट यील्ड बेहतर होगी, मोर प्रोडक्ट यील्ड कैन बी फाउंड हियर आउट। सो जस्ट कंपेयर दिस टू डायग्राम्स एंड एट लास्ट डाउनस्ट्रीम प्रोसेस, प्रोडक्ट को कैसे हम सेपरेट करेंगे ब्रोथ से, और प्यूरिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट, उसको प्यूरिफाई कैसे करेंगे। सो रिकवरी एंड प्यूरिफिकेशन ऑफ बायोसिंथेटिक प्रोडक्ट्स, बेसिकली फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में देखिए तो दैट इज कॉल्ड एज डाउनस्ट्रीम प्रोसेस, और इसके कुछ स्टेजेस हैं। सबसे पहले रिमूवल इनसॉल्यूबल को वहां से हटाया जाए, प्रोडक्ट को आइसोलेट किया जाए, प्रोडक्ट को प्यूरिफाई किया जाए, पॉलिश करके फॉर्मुलेट कर दिया जाए, एंड दैट इज हाउ वी हैव फॉर्म्ड द बायोटेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट, एंड दिस इज व्हाट वी हैड फॉर यू इन दिस रैपिड फायर रिविजन ऑफ चैप्टर नंबर 11, राइट। टुमारो बाय सेकेंड हाफ यू विल बी गेटिंग द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो, right, applications of biotechnology. I'll be sharing the questions as well tomorrow morning at around 9:30 with all of you. So make it very short, watch this video, read the NCERT, refer this video to a friend, like if you wish, subscribe if you wish, and then move to the next level, give your preparation a new wings. Till then, keep watching, keep solving, keep doing good. Bye-bye.